हे वेट, आप समझते हो जब उंगली टक करती है तो हड्डी टूट रही होती है। गलत। असल में ये आवाज़ आती है अंदर ब्लास्ट होती हुई गैस बबल से। हमारे जॉइंट्स के अंदर होता है एक मैजिक लिक्विड जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। जब आप जॉइंट को एकदम मूव करते हैं, प्रेशर रॉकेट की तरह ऊपर जाता है और फिर बूम, गैस बबल फटती है और पैदा होती है वो एडिक्टिव क्रैकिंग साउंड। इसके बाद जॉइंट रिलैक्स होता है, कार्टिलेज स्मूथ हो जाता है और दिमाग कहता है भाई मज़ा आ गया। लेकिन याद रखो, अगर ये साउंड दर्द के साथ आए तो ये फन नहीं, ये बॉडी का डेंजर सिग्नल है। इंसान का जिस्म किसी साइंस मूवी से कम नहीं। फॉलो साइंस विद हुसैन, क्योंकि यहाँ साइंस सिर्फ समझाई नहीं जाती, फील कराई जाती है। अगर आप साइंस के बारे में जानना चाहते हैं तो साइंस विद हुसैन को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें।